सोमवार 6 नवंबर को बीदर के मन्नाखेली में बीदर वार्ड नंबर 32 के काउंसलर मोहम्मद नवाज खान और बीदर के युवा नेता मोहम्मद फिरोज खान के हाथों तंजिल इंजीनियरिंग वर्कशॉप और एसएम खलील गेटिंग एंड पेंटिंग वर्कशॉप का उद्घाटन किया गया। मोहम्मद नवाज खान और मोहम्मद फिरोज खान ने रिबन काटकर इन वर्कशॉप्स का उद्घाटन किया। इस अवसर पर इस वर्कशॉप्स के मालिक ने मोहम्मद नवाज खान और मोहम्मद फिरोज खान का स्वागत किया। इस अवसर पर भारी संख्या में स्थानीय लोग उपस्थित थे। केपी न्यूज के कैमरामैन संतोष की रिपोर्ट।